2025 हो गए। आपको पॉपुलर कैसे करना है? किसको? मेरे को? आपको? होगा, पॉपुलर होगा, अभी थोड़ा टाइम लगेगा ना। हो जाएंगे। आराम से होगा पॉपुलर, कहीं नहीं होगा। कब लिया भाई नया नया गाड़ी? 2 दिन हो रहा लेके। और ये पहले वाला। एग्जॉस्ट, न्यू एग्जॉस्ट रॉयल एनफील्ड का आप देख के लगा सकते हैं किस तरह से फिटिंग होता है। और रॉड रॉयल यहाँ हमारे शीतला मंदिर साक्षी हैं। और न्यू रॉयल एनफील्ड में अभी नया एग्जॉस्ट लग रहा है, आप देख सकते गाइस। और इसका सुनते कितनी अच्छी आवाज़ है। 350 इसको लगा गाड़ी कोबरा। हाँ नहीं ना, छुआ नहीं है, छुआ नहीं है भाई, गर्म होगा ना। नहीं हम नहीं छो रहे। तो ये अभी रॉयल एनफील्ड में साइलेंसर लगने वाले एग्जॉस्ट, और आवाज़ भी सुना देंगे किस तरह से आवाज़ है। तो जिस किसी को अभी लगाना है एग्जॉस्ट तो यहाँ पर ही आके विजिट कर सकते हैं। साक्षी शीतला मंदिर रॉयल एनफील्ड का यहाँ हर एक चीज़ आपको पार्ट्स मिल जाएगा। एग्जॉस्ट चाहिए, साइलेंसर, कुछ भी सामान मॉडिफाई करना है यहाँ पर ही आ सकते हैं। रॉयल एनफील्ड का हर एक बाइक का यहाँ पर होता है मॉडिफाई। और भाई लगा रहे हैं एग्जॉस्ट। भैया का पूरा फेमस कर दिए हैं। चैनल अभी यूट्यूब पे? हाँ, रोहित राइडर, रोहित राइडर। बाइक का रिव्यू करते हैं। अब इसका आवाज़ सुने मेरे को, कैसे आवाज़ आता है, आवाज़ सुनना। तो एग्जॉस्ट नया लग रहा है गाइस। बोला जी ना टूट रहा है ना खुल रहा है। हम आपको बोले सही नहीं। हाँ वो तो हाँ, इसका रिएक्शन सही नहीं है ना, जो फट गया 2 ही दिन में मतलब। आपका गाड़ी का? हाँ वो गाड़ी लेके आ रहा है? नहीं नहीं उधर है।